मैं अपने सेटअप से इस कबूतर को हमेशा के लिए हटा रहा हूँ। तो भाई लोग आज सुबह सुबह जैसे ही मैं छत पे आया, मैंने अपनी सारी कबूतरों को दाना पानी डाल दिया। और भाई लोग जैसा कि आप सबको मालूम है, अभी कुछ दिनों पहले मैंने पेट्स मार्केट से एक चुरकी वाला कबूतर लिया था, जिसको मैंने मेल का खरीदा था, लेकिन ये फीमेल निकल गया था। और हमारे पास सेटअप पर इस वक्त फीमेल कबूतर बहुत ही ढेर सारी है, तो इसीलिए मैं इस कबूतरी को हटा रहा हूँ। अगर इस वीडियो पे 10 के लाइक आ गई, मैं इस कबूतरी का गिव अवे कर दूंगा। और भाई लोग आजकल मेरा असील मुर्गा बहुत ही कमजोर हुआ जा रहा है, अगर किसी भाई को इलाज पता हो तो बता दो।